अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपने दोस्तों के लिए लेकर आए हैं प्योर गुलाबी राजनपुरी बकरा, बिल्कुल सफ़ेद आंखों में। आप देख सकते हैं माशाल्लाह इस वक्त हमारे नायाब गोट फार्म पे मौजूद है। बतौर ब्रीडर बेहतरीन चीज़ है। 2 दांत है इस वक्त माशाल्लाह से। 45 इंच इसकी हाइट है, 60 इंच के करीब इसकी लेंथ है और माशाल्लाह इस वक्त ये 95 kg है। नायाब गोट फार्म पे ब्रीडर हमारे पास गुलाबी प्योर गुलाबी राजनपुरी इस वक्त हमारे पास मौजूद है। माशाल्लाह आप इसकी हाइट चेक करें, बहुत ही खूबसूरत और आला चीज़ है। आप तोते की तरह इसकी नाक है माशाल्लाह, आप देख सकते हैं, बहुत प्यारी चीज़ है। जिस भाई को चाहिए हमारे नंबर पर रब्ता करें 0312 443 50 51 और हमारे यूट्यूब चैनल नायाब गोट फार्म को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें ताकि रोज़ाना आने वाली नई वीडियो आप देख सकें। माशाल्लाह आप देख सकते हैं ये ब्रीडर हमारे पास इस वक्त नायाब गोट फार्म पर मौजूद है। हाइट चेक करें आप, इसकी झालर वाला बकरा है, फ्लेक्सिबल है, बहुत प्यारी चीज़ है। जिस भाई को चाहिए हमारे नंबर पर रब्ता करें, इंशाल्लाह मुनासिब प्राइस पे आपको फराहम करेंगे। शुक्रिया।